हेलो फ्रेंड्स, ये Hyundai Venue गाड़ी है। इसमें जो प्रॉब्लम है फ्रेंड्स, ये गाड़ी अपना मिसफायर कर रहा और अपना आरपीएम जो है स्टेबल नहीं है ये। और यहाँ पे अपना जो है इंजन लाइट भी शो कर रहा है, जो कि अपन डाटा क्लियर करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं रैंडम मल्टीपल सिलेंडर मिसफायर बता रहा है यहाँ पे, और सिलेंडर 1 मिसफायर डिटेक्शन बता रहा। तो अभी अपन चेक करेंगे सामने की तरफ क्या प्रॉब्लम हो सकता है इसको। तो फ्रेंड्स, सामने की तरफ आप देख सकते हैं अपना, तो अपन 1 नंबर से स्टार्ट करेंगे ये। तो यहाँ पे कुछ भी नहीं कर रहा है 1 नंबर। तो अपना 2 नंबर काम कर रहा है और ये अपना 3 नंबर भी काम कर रहा है। और ये अपना 4 नंबर भी काम कर रहा है। अपना जो प्रॉब्लम है ये 1 नंबर काम नहीं कर रहा अपना, तो अपन कॉइल इधर का उधर लगा के चेक करेंगे। तो अभी अपन ये कॉइल 2 नंबर का 1 नंबर में और 1 नंबर का 2 नंबर में लगाएंगे। और अभी आप देख सकते हैं कि अपना 2 नंबर काम कर रहा। तो अपना 1 नंबर काम नहीं कर रहा, या तो अपना ये प्लग का फॉल्ट हो सकता है या फिर इंजेक्टर का फॉल्ट हो सकता है। तो अपन इंजेक्टर पहले चेक करेंगे स्टेप बाय स्टेप। ये 1 नंबर। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं अपना 1 और 2 में तो करंट नहीं आ रहा है अपना वोल्टेज ज़रा सा भी। तो अभी अपन ये 3 नंबर का चेक करेंगे। तो अपना मिसिंग कर रहा। और 3 नंबर में अपना पल्स आ रहा है। तो 3 नंबर ओके है। 4 नंबर चेक करेंगे। तो ये 4 नंबर पे भी अपना गाड़ी मिसिंग हो रहा। तो अपना यहाँ पे भी पल्स आ रहा। तो अपना जो प्रॉब्लम है ये अपना 2 नंबर और 1 नंबर और 2 नंबर में जो है अपना पल्स नहीं आ रहा है यहाँ पे। ये 2 नंबर और ये 1 नंबर। तो यहाँ पे जो है अपना पल्स नहीं आ रहा, मतलब अपना जो है इंजेक्टर फायर नहीं कर रहा। तो अभी अपन इसको क्या करेंगे, चेक करेंगे ईसीएम से यहाँ तक अपना वायर ओके है क्या देखेंगे। पहले सबसे पहले कंटिन्यूटी अगर ओके है तो अपना फॉल्ट ईसीएम में जाता। अभी अपन चेक करेंगे ये क्या फिर वायर कहीं पे तो डैमेज है, वो भी देखेंगे। तो फ्रेंड्स, इसके वायरिंग की कंटिन्यूटी अपन चेक करें, 1 2 3 और 4 की भी चेक करें अपन। तो अपना प्रॉपर यहाँ पे आ रहा है वायरिंग कनेक्शन, अपना यहाँ पे प्रॉपर आ रहा है अपना। तो इसका मतलब जो है अपना ईसीएम तक वायरिंग ओके है। तो अपना ईसीएम में फॉल्ट है ये। तो अपन ये ईसीएम रिपेयरिंग को देंगे तो ये अपना प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। जो अपना 2 और 3 में पल्स नहीं आता, इसके अंदर जो है इंजेक्टर फायर नहीं करता, इस वजह से जो है गाड़ी मिसिंग कर रही है अपना। तो इंजेक्टर ईसीएम रिपेयर होने के बाद ये अपना प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता। तो फ्रेंड्स, अपना ईसीएम रिपेयर होके आ गए और अपन ये टेम्पररी लगा के पहले चेक करेंगे इसमें पल्स आ रहा है क्या। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं 1 नंबर पे पल्स आ रहा है अपना और गाड़ी मिसिंग भी कर रही है अपनी। अभी 2 नंबर में चेक करेंगे। तो 2 नंबर पे भी गाड़ी अपना मिसिंग कर रहा है और यहाँ पे पल्स आ रहा है प्रॉपर। अभी 3 नंबर देखेंगे और ये 3 नंबर में भी पल्स आ रहा है और अपना गाड़ी मिसिंग कर रहा है। तो ये अपना चारों में पल्स आ रहा है प्रॉपर। तो अपना ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गए बराबर, जो कि अपना प्रॉब्लम ईसीएम में था।
तो फ्रेंड्स इसका ECM अपन फाइनल फिटिंग कर दिए और इसमें करंट अपना एकदम ओके आ रहा है। तो अभी अपन डाटा स्कैन करके डाटा क्लियर कर देंगे इसका। तो अपना इग्निशन ऑन है और यहाँ पे ऑटोमेटिक स्कैन। तो इससे पहले भी अपन इसका डाटा क्लियर करे थे। तो अभी अपना ये एकदम ओके रिपोर्ट। अभी अपना गाड़ी में कुछ भी फॉल्ट नहीं है और ये अपना जो RPM का प्रॉब्लम था ये भी सॉल्व हो गया अपना। 1 नंबर और 2 नंबर के इंजेक्टर में प्रॉब्लम था। ये अपना 1 नंबर और 2 नंबर में जो है यहाँ पे पल्स नहीं आ रहा था, इस वजह से प्रॉब्लम आ रहा था। अपना ECM रिपेयर करने के बाद ये अपना मिसिंग का प्रॉब्लम सॉल्व हो गया गाड़ी में।